तो आज हम बात करने वाले हैं झंडू सिरप के बारे में। देख लीजिए, ये इस तरीके की पैकिंग में आता है झंडू कफ सिरप। ये देखिए, इसके साथ एक झंडू बाम अल्ट्रा भी फ्री है। तो जिन लोगों को सूखी खांसी आती है या फिर बलगम वाली खांसी बहुत ज्यादा आती है और एलोपैथी सिरप पी पी के तब भी खांसी नहीं जा रही, तो आप एक बार ये ट्राई करें झंडू कफ सिरप, जो कि पूरी तरह आयुर्वेदिक है। जो इसकी कॉस्ट की बात करें हम तो 125 रुपए की आती है और ये एक 5 रुपए का पाउच आता है। तो आप जब भी जाए या फिर स्टोर पे ट्राई कर सकते हैं या फिर अपने नजदीकी स्टोर से ले ले। बहुत ज्यादा खांसी और आपको तुरंत आराम मिलेगा। ठीक है दोस्तों, इसे झंडू मैन्युफैक्चर करता है